इलाहाबाद का शांत, साहित्यिक और संस्कारों से भरा शहर, जहां गंगा और जमुना के संगम की तरह दो दिलों का भी संगम जन्म ले रहा था। इन दोनों दिलों के नाम थे चंद्र और सुधा। चंद्र एक होनहार, विचारशील और बेहद संवेदनशील युवक था। वह प्रोफेसर शुक्ला का छात्र था, लेकिन उन्हें वह शिक्षक से ज्यादा पिता समान मानता था। उनके परिवार में उसकी आवाज, हांसी और मौजूदगी एक सदस्य की तरह ही गूंजती थी। और वहीं उस घर का सबसे सुंदर एहसास थी सुधा, प्रोफेसर शुक्ला की बेटी, चंचल, हंसमुख और मासूम दिल वाली लड़की। सुधा को चंद्र का साथ इतना अपना लगता था कि वह उसके सामने अपनी हर बात खुलकर कह देती थी, चाहे खुशी हो या तकलीफ। दोनों के बीच का रिश्ता अनोखा था। यह दोस्ती से आगे था, लेकिन नाम किसी ने नहीं दिया था। दोनों एक दूसरे के बेहद करीब थे, फिर भी सहज, जैसे दिलों के बीच कोई अनकहा अनुबंध हो। सुधा को चंद्र पर बहुत भरोसा था। वह उस पर ऐसे निर्भर रहती थी जैसे कोई पौधा धूप पर। चंद्र भी सुधा में अपनी पूरी दुनिया देखता था, लेकिन वह कभी यह जताता नहीं था। उसके दिल में एक आदर्श बैठा था, सुधा मेरे गुरु की बेटी है, उसे चाहना मेरा अधिकार नहीं, मेरा अपराध है। हालांकि सुधा को यह समझ नहीं आता था कि चंद्र उसका इतना ख्याल रखते हुए भी दूरी क्यों बनाए रखता है। वह कई बार महसूस करती कि चंद्र की आंखों में कुछ है, कुछ अनकहा, कुछ अधूरा। धीरे धीरे ये दोनों एक दूसरे की आदत बन चुके थे, लेकिन नियति को आदतें पसंद नहीं, वह हमेशा उन्हें बदल देती है। और अब बदलने वाला था इन दोनों का जीवन। इलाहाबाद का शांत, साहित्यिक और संस्कारों से भरा शहर, जहां गंगा और जमुना के संगम की तरह दो दिलों का भी संगम जन्म ले रहा था। इन दोनों दिलों के नाम थे चंद्र और सुधा। चंद्र एक होनहार, विचारशील और बेहद संवेदनशील युवक था। वह प्रोफेसर शुक्ला का छात्र था, लेकिन उन्हें वह शिक्षक से ज्यादा पिता समान मानता था। उनके परिवार में उसकी आवाज, हांसी और मौजूदगी एक सदस्य की तरह ही गूंजती थी। और वहीं उस घर का सबसे सुंदर एहसास थी सुधा, प्रोफेसर शुक्ला की बेटी, चंचल, हंसमुख और मासूम दिल वाली लड़की। सुधा को चंद्र का साथ इतना अपना लगता था कि वह उसके सामने अपनी हर बात खुलकर कह देती थी, चाहे खुशी हो या तकलीफ। दोनों के बीच का रिश्ता अनोखा था। यह दोस्ती से आगे था, लेकिन नाम किसी ने नहीं दिया था। दोनों एक दूसरे के बेहद करीब थे, फिर भी सहज, जैसे दिलों के बीच कोई अनकहा अनुबंध हो। सुधा को चंद्र पर बहुत भरोसा था। वह उस पर ऐसे निर्भर रहती थी जैसे कोई पौधा धूप पर। चंद्र भी सुधा